Hey kids, welcome to Fun and Learn Planet. How are you today? आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ फोनिक साउंड्स। आपको सबसे पहले बताऊंगी फोनिक साउंड्स क्या होते हैं, उसका बेनिफिट क्या होता है, हमको फोनिक साउंड्स हिंदी में क्यों सीखने चाहिए और हम वो कैसे सीखेंगे। So the first question is what is phonic sounds या what is the benefit of learning phonic sounds? तो क्या होता है, किसी भी लैंग्वेज का अगर आप उसे सीखना चाहते हो, समझना चाहते हो, लिखने का तरीका जानना चाहते हो, तो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग अल्फाबेट्स का साउंड हमें पता होना चाहिए। जैसे हम ए को कैसे प्रोनाउंस करते हैं ए, बी को कैसे करते हैं ब। तो अगर हमें फोनिक साउंड समझ में आ जाएंगे तो हम किसी भी लैंग्वेज को, या इस वीडियो में अगर हम इंग्लिश की बात कर रहे हैं तो हम इंग्लिश को पढ़ भी पाएंगे, लिख भी पाएंगे और अच्छी तरीके से बोल भी पाएंगे। अब मेरा सेकंड क्वेश्चन है व्हाई टू लर्न फोनिक साउंड्स इन हिंदी, मतलब हमें फोनिक साउंड्स हिंदी में क्यों सीखना चाहिए। वो इसलिए क्योंकि बहुत सारे बच्चों की फर्स्ट लैंग्वेज हिंदी होती है या वो ज्यादा बोलचाल में हिंदी लैंग्वेज का यूज करते हैं। तो अगर हम इंग्लिश के अल्फाबेट्स को हिंदी के लेटर से कॉरेस्पॉन्डिंग साउंड को आइडेंटिफाई कर लेंगे तो आप अच्छे से इंग्लिश समझ पाओगे, बोल पाओगे और लिख पाओगे। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल बी को हम हिंदी में या हम प्रोनाउंस कैसे करते हैं, बी का कॉरेस्पॉन्डिंग अल्फाबेट हिंदी में क्या होता है ब, सी का क्या होता है क, डी का क्या होता है ड। अब मेरा थर्ड क्वेश्चन है हाउ टू लर्न दैम, मतलब हम फोनिक साउंड्स हिंदी में कैसे सीखें। तो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि हम इंग्लिश के सारे अल्फाबेट्स लिखेंगे, उसके सामने हिंदी के कॉरेस्पॉन्डिंग अल्फाबेट्स लिखेंगे और उस वर्ड से जो इंग्लिश का लेटर बनता है वो लिखेंगे। जैसे ए फॉर एप्पल, तो उसमें हमने हिंदी का साउंड करा ए और ए से क्या बनता है एप्पल। तो इसी तरीके से मैं बाकी के वर्ड्स भी आपको सिखाऊंगी और उनका साउंड बताऊंगी। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे करते हैं स्टार्ट। बट हाँ, प्लीज सब्सक्राइब टू द चैनल एंड हिट द लाइक बटन। लेट्स स्टार्ट। हम सबसे पहले लेते हैं ए। तो ए का क्या साउंड होता है ए, इस तरीके से ए फॉर एप्पल। ओके, फिर आता है बी, बी का क्या होता है ब, बी फॉर बॉल। फिर आता है सी, सी का क्या साउंड होता है क, सी फॉर कैट। ठीक है, तो ए का हुआ ए, बी का हुआ ब, सी का हुआ क। फिर हम आते हैं डी पर, डे का साउंड होता है ड और डी फॉर डॉग। फिर आते हैं हम ई पर, ई का साउंड होता है ए। तो ये हम लिख सकते हैं एग या फिर एलिफेंट भी लिख सकते हैं। ओके, तो ई का साउंड होता है ए, तो ई फॉर एग या एलिफेंट। फिर हम आते हैं एफ पे, एफ का क्या साउंड होता है फ, तो फ का हो गया फैन, तो बोला एफ फॉर फैन। फिर आते हैं हम जी पे, जी का क्या साउंड होता है ग, तो जी फॉर गन। ओके, देन वील कम टू एच, एच का क्या साउंड होता है ह, तो हम क्या कर सकते हैं एच फॉर हैन। अब हम एक बार रिवीजन करेंगे, ए का होता है ए, तो हम क्या बोलते हैं एप्पल। बी का होता है ब, तो बी फॉर बॉल या बी फॉर बैट। फिर हम आते हैं सी पर, सी का क्या साउंड होता है क और सी फॉर कैट। देन वी कम टू डी, डी का क्या साउंड होता है ड और डी फॉर डॉग। फिर आता है ई,
ई का क्या साउंड होता है? ए, सो दिस इज एग और एलिफेंट। एफ का साउंड होता है फ, तो एफ फॉर फैन। जी का ग, जी फॉर गन। एच क्या होता है? ह, और एच फॉर हैन। अब हम आते हैं आई पर। तो आई का क्या साउंड होता है? आई का साउंड होता है ई, छोटी ई, तो इसको हम लिख सकते हैं इंक या आइस। फिर हम आते हैं जे पर। जे का क्या साउंड होता है? ज, तो जे फॉर जग, ओके, या जे फॉर जैम भी हो सकता है। मतलब मेन ये वाला जो जे है इसका साउंड होता है ज से, ओके। फिर हम आते हैं के पर। के का साउंड क्या होता है? क, तो के फॉर काइट, ठीक है। इस वाले के को हम क बोलेंगे, तो काइट। फिर हम आते हैं एल पर। एल का क्या साउंड होता है? ल, जैसे लायन, ओके। तो ये वाला जो फर्स्ट अल्फाबेट है उसको हमने दिया ल से, हम उसको स्टार्ट करेंगे तो आएगा लायन। फिर हम आएंगे एम पे। एम का क्या साउंड होता है? म, तो म से हो सकता है मैंगो या मैन। मतलब जो ये वाला फर्स्ट अल्फाबेट है दैट वी हैव टू प्रोनाउंस एज म, ठीक है। फिर हम आते हैं एन पे। एन का क्या होता है? न, तो हम उसको कर सकते हैं एन फॉर नेस्ट, तो हमने बोला न, एन फॉर नेस्ट। फिर हम आते हैं ओ पे। ओ का साउंड होता है ओ, तो ऑरेंज, ओके। ये वाला ओ, ये जो ओ लिखा है हम उसको ऑरेंज पढ़ेंगे। फिर हम आते हैं पी पर। तो पी का क्या साउंड होता है? प, और प को हम पढ़ सकते हैं पेन या पैरेट। तो पी फॉर पेन या पी फॉर पैरेट, पर दोनों किससे स्टार्ट हुए? प से, तो पी का साउंड हम फोनिक होता है प। फिर हम आते हैं क्यू पर। अब क्यू का हम कर सकते हैं साउंड होता है इसका क्व, तो क्वीन, ओके। ये वाला जो क्यू होता है इसको हम पढ़ेंगे क्व, तो क्वीन। फिर हम आएंगे आर पे। आर का क्या साउंड होता है? र, तो रेस्ट या रेड, तो हमने इसको पढ़ा आर से, आर फॉर रेस्ट या आर फॉर रेड, ओके। देन विल कम टू एस। एस को हम पढ़ेंगे स, तो एस विल स्टार्ट विथ स, तो जैसे एस फॉर सन, तो ये हमने स से स्टार्ट करा, तो सन। देन विल कम टू टी। टी का साउंड होता है ट, तो ट को हम पढ़ सकते हैं टी फॉर टाइगर, तो हमने ये टी से स्टार्ट करा ट, ओके। देन विल कम टू यू। अब यू का साउंड होता है अ, जैसे अम्ब्रेला, ठीक है। इसको हमने अ पढ़ा है, इसको हमने यू नहीं पढ़ा है, इसको हमने अ ही पढ़ा है, ठीक है। तो यू का फोनिक साउंड होता है अ। देन वी कम टू वी। तो वी का साउंड होगा व, जैसे वैन, तो हम इसको वीन नहीं बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे वैन, क्योंकि हम व से कर रहे हैं। फिर हम आते हैं डब्लू पे। अब डब्लू का साउंड क्या है? व, ठीक है, या वा, ठीक है ना। इसके दो साउंड हो सकते हैं, या तो व या तो फिर वा, और इसको हम लिखेंगे डब्लू फॉर वाइट। तो हमने इसमें डब्लू को पढ़ा व, वाइट का क्या होता है? व या वाइट,
फिर हम आते हैं एक्स पे। एक्स का हम करेंगे स, आधा क और स, जैसे एक्समस। ठीक है, तो हमने इसको एक्समस पढ़ा है क्योंकि हम इसको स पढ़ेंगे, स। फिर आता है वाई। वाई को हम पढ़ेंगे य, जैसे याक। ओके, तो वाई फॉर याक। अब हम इसको वाइक नहीं पढ़ेंगे, हम इसको याक पढ़ेंगे क्योंकि इसका साउंड होता है य। तो ये वाला जो वाई है हम इसको पढ़ेंगे य। और द लास्ट वन इज जेड। इसको हम पढ़ेंगे ज, नहीं पढ़ेंगे इसको, वो हम ज में पढ़ते हैं। तो हम जे फॉर ये वाला ज होता है, पर यहाँ पे जेड फॉर ये वाला ज होता है, ज। इसको हम पढ़ेंगे जू। इसको हम जू नहीं पढ़ेंगे। ठीक है, अगर हम इसको अगर हम ज से करेंगे तो वो रॉन्ग होगा, इसको हमें ज ही करना होगा, तो ये होगा जू। तो बच्चों ये थे फोनिक साउंड। अगर आपने फोनिक साउंड अच्छी तरीके से कर लिए तो आपको कभी भी आगे इंग्लिश के प्रोनाउंसिएशन में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। आप इसको रिवाइज करो और आप हर अल्फाबेट को अच्छे से पढ़ पाओगे और आपकी रीडिंग भी बहुत अच्छी हो जाएगी। अब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी जहां पे मैं आपको डेली यूज के सेंटेंसेस बताऊंगी कि वो सेंटेंसेस जो आप डेली यूज में बोलते हो और यूज करते हो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना मत भूलना। Do subscribe to the channel. I'll meet you with my next video. Till then, bye.